हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है दिलीप और आप देख रहे हो टेक विद दिलीप। तो आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं एक मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग, और उसके लिए हमारे पास है ये कॉस्मिक बाइट की तरफ से CBGK16 वाला मॉडल। तो दोस्तों, कुछ इस प्रकार की पैकेजिंग हमें देखने को मिलती है। ये बाहर का बॉक्स है, तो ये रहा मेन कीबोर्ड का बॉक्स। दोस्तों, कुछ इस प्रकार का बॉक्स हमें देखने को मिलता है, जिसपे ऊपर उसका मॉडल नंबर लिखा होता है। उसके बाद इसके फीचर्स लिखे हुए होते हैं, ऑल की एंटी घोस्टिंग RGB लाइटिंग इफेक्ट्स, देन ब्रेडेड केबल, देन USB इनपुट पर लिखा है कि मैकेनिकल कीज, टैक्टाइल एंड रिएक्टिव, RGB LEDs, कॉम्पैक्ट डिजाइन एंड मेटल अपर। और देखते हैं बॉक्स पे क्या लिखा है। ये बैक साइड है बॉक्स की, जिसपे कुछ फीचर्स अगेन मेंशन किए हुए हैं। यहाँ पे कुछ डिस्क्रिप्शन इन डिटेल्स दी हुई है, मॉडल नंबर लिखा है और स्विच प्रोड्यूसर कंपनी का नाम लिखा है। तो इसका स्विच प्रोड्यूसर जो कंपनी करता है वो है ऑटेमो। तो बॉक्स के इस पेज पर इसका पूरा डिस्क्रिप्शन लिखा गया है। तो चलो जल्दी से इसको हम अनबॉक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें एक यूजर मैनुअल मिलता है, इसको मैं साइड में रख देता हूँ। और उसके बाद एक कीबोर्ड मिलता है इसमें, और अगर आप बॉक्स में देखो तो और कुछ नहीं है। तो बॉक्स को बाजू में रख देते हैं हम लोग। कीबोर्ड से प्लास्टिक का कवर हटा देते हैं। ये है हमारा कीबोर्ड। ओके, यहाँ पे फिर से कॉस्मिक बाइट का लोगो आएगा। और ये जो कीबोर्ड है वो 10 कीलेस कीबोर्ड है, यानी कि इसमें नंबर कीज आपको नहीं दिए गए हैं। बाकी फंक्शन कीज यहाँ पे मेंशन है। और बाकी कीबोर्ड तो दिखने में बहुत प्यारा लग रहा है, बिल्ड क्वालिटी इसकी मस्त लग रही है। ये जो केबल है ब्रेडेड है। सिर्फ जो USB है, ये जो USB है वो गोल्ड प्लेटेड नहीं है। यहाँ पे जो है साइड में 4 ग्रिप दिए गए हैं, ताकि आप कीबोर्ड को ऐसे रखोगे तो वो स्टेबल रहे, ज़्यादा हिले ना। तो इसे अभी लैपटॉप से कनेक्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन कौन से LEDs इफेक्ट इसमें हैं और कौन कौन से मोड्स हम चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, अभी मैंने इसको मेरे लैपटॉप से कनेक्ट किया है और आप देख सकते हो इसकी LED इफेक्ट्स देखने में बहुत अच्छी लग रही है। मैं इसे चेंज भी कर सकता हूँ, इसमें बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ LED इफेक्ट्स है। तो फंक्शन की और इंसर्ट की के हेल्प से मैं डिफरेंट इफेक्ट्स अप्लाई कर सकता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पे फंक्शन की और इंसर्ट की दबा देता हूँ तो मुझे दूसरा इफेक्ट देखने को मिलेगा। फिर से फंक्शन कीज और इंसर्ट की दबा देता हूँ, फिर से एक दूसरा वाला इफेक्ट मेरे को देखने को मिलेगा। इसमें कलर, LEDs के कलर चेंज होते रहते हैं। तो दोस्तों, फंक्शन की और होम की यूज करके आप इसके मोड्स, LED मोड्स चेंज कर सकते हो। जैसे कि फंक्शन, ये देखो कुछ इस प्रकार से। अब बात करते हैं इसके साउंड की, कि इसका क्लिकी जो साउंड होता है, आवाज होता है मैकेनिकल कीबोर्ड का, वो किस प्रकार से है। तो दोस्तों, ये एक बेस्ट बजट मैकेनिकल कीबोर्ड है जो कि आपको 2500 की बजट में मिल जाएगा। अगर आप कॉस्मिक बाइट की साइट से ख़रीदते हो तो आपको थोड़ी सस्ते में मिल जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप इसे परचेस करने के बारे में सोच रहे हो तो इट्स अ ग्रेट डील एंड वैल्यू फॉर मनी, सो गो फॉर इट। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर देना,
सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।